अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास 2003 मॉडल की कैमरी है, टोयोटा कैमरी, और इसमें थ्रोटल बॉडी में प्रॉब्लम आ चुका है और जिसकी वजह से इंजन चेक लाइट शो हो रही है हमें। तो आज हम इसको सफ़ा करेंगे। चलें शुरू करते हैं। पास 4 सिलेंडर इंजन वाला मॉडल है। सबसे पहले अब हम एयर बॉक्स खोलेंगे, फिर इसके बाद मास एयर फ्लो सेंसर रहेगा और ये हमारे पास अभी वाल्व कवर है इसका। हम इस पाइप को उतारेंगे जो मास एयर फ्लो सेंसर के साथ लगा हुआ था। अभी हम इसको खोलते हैं। अभी हम इन दो पेचों को खोलेंगे जिससे हमारा ये एयर बॉक्स खुल जाएगा। इसके बाद हमारा जो मास एयर फ्लो सेंसर का जो कनेक्टर था हम उसको भी उतारते हैं। इसके बाद हम इस वायर को भी उतारते हैं। इसके बाद हम वैक्यूम लाइन के पाइप को भी उतारेंगे। को आप प्रेस करके पीछे की तरफ खींचें। अब हम चैनल लॉक के जो पाइप्स हैं जो फिल्टर की तरफ और इंजन की तरफ गए हैं उसको भी उतारेंगे। वैक्यूम लाइन को डिस्कनेक्ट करेंगे जो गया हुआ है थ्रोटल बॉडी के अंदर। अब हम रिमूव करेंगे क्लैंप को थ्रोटल बॉडी के ऊपर से। अब हम एयर बॉक्स की असेंबली को अब उठाएंगे हम। और थ्रॉटल बॉडी के ऊपर से एयर इनटेक का पाइप भी उतार लेंगे। ये देखें जी हमारे पास थ्रॉटल बॉडी नजर आना शुरू हो गया है। थ्रॉटल बॉडी क्लीनर के थ्रू ही हम इस थ्रॉटल बॉडी को सफ़ा करेंगे। इसके साथ आप यूज़ कर सकते हैं टूथब्रश को भी, जिसके थ्रू हम ये थ्रॉटल बॉडी को सफ़ा करेंगे अच्छी तरीके। कोशिश करें अगर जब आप ये सफ़ा करें तो आपकी ignition गाड़ी की ऑन होनी चाहिए और ये जो वाल्व है ये 90 डिग्री के एंगल पर ही होनी चाहिए, जिससे आप अच्छे तरीके से कार्बन सफ़ा कर सकते हैं थ्रोटल के अंदर से। अब हम कपड़े का यूज़ करके इसको और भी अच्छी तरीके से सफ़ा कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि थ्रोटल बॉडी जो है अच्छे तरीके से सफ़ा हो चुका है। अब हम वापस फिट करेंगे एयर बॉक्स को अपनी जगह पर और हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से वापस फिट करेंगे।
अब ये जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन है इसको सही तरीके से अपनी अपनी जगह पर लगाने हैं, जिसमें मास एयर फ्लो सेंसर अपनी जगह पर लगेगा और ई वाल्व सिस्टम की वायर को भी हम अपनी जगह पर लगाएंगे। अब देखते हैं, अपनी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं कि क्या वो मसला हल हो गया कि नहीं। अभी भी आप देख सकते हैं कि चेक लाइट अभी भी ऑन शो हो रही है। तो ये अब इस तरह का प्रॉब्लम है कि अभी हम इसके बैटरी के टर्मिनल्स उतारेंगे और जिससे ये फुल गाड़ी का जो सिस्टम है वो रीसेट हो जाएगा। सिर्फ नेगेटिव टर्मिनल भी उतार लें तो हमारा काम हो जाएगा। एक मिनट तक का टाइम दें कि गाड़ी अपना सब कुछ अपनी ड्राइविंग स्टाइल जो भी है वो कर ले, अचीव कर ले, फिर इसके बाद हम इसको स्टार्ट करेंगे। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।